BA, sixth semester from section C. Me and my teammates, Utkarsh Patel, Yuvraj Singh, Vivek Chaurasia, and Uttam Tiwari. Today we are here with a presentation on the topic 8 theories of international trade. So sir, first of all, we should know about what is international trade. International trade theories are simply different. Theories to explain international trade. Trade is the concept of exchanging goods and services between two people or entities. International trade is then the concept of the exchange between people or entities in the two different countries. People or entities trade because they believe that they benefit from the exchange. They may need or want the good or services, while at the surface this many sound very simple. There is a great deal of theory, policy and business strategy that constitute in the international trade. So here is the first theory of international trade. Mercantilism. Developed in the 16th century, mercantilism was one of the earliest efforts to develop an economic theory. This theory stated that countries' wealth was determined by the holding of gold and silver. Its simplest sense, mercantilist believed that a country should increase its holding of goods, holding of gold and silver by promoting export and discouraging import. The objective of each country was to have a trade surplus, or a situation where the value of export are greater than the value of imports, and to avoid a trade deficit or a situation where the value of import is greater than the value of export. A closer look to the world history from 1500th century to the late 1800th century helps explain why mercantilism flourished. The 1500th century marked the rise of new nation states whose rulers wanted to strengthen their nation by building large armies and national institutions by increasing exports and trade. These rulers were able to amass more gold and wealth for their countries. Although mercantilism is one of the oldest trade theories as we know, it remains part of modern thinking. Countries such as Japan, China, Singapore, Taiwan, and even Germany still favor export and discourage import through a form of neo-mercantilism, in which the country promote the combination of protectionist policy and restriction and domestic industry subsidies. Nearly every country at the point of or another has implemented some form of protectionist policy to guard key industries in its economy. And sir, I am here with the next international trade theory, product life cycle. As we all know that what is a product life cycle. First of all, let me explain. Let's take an example of a computer itself. Sir, a computer was a personal computer was invented or comes in the late 1860th century. So sir, that time it comes under the new product. And sir, in the late 80s and 90s, personal computers enters in its maturing product, because sir, that time it was means personal computer was used, but it was not used as on the wide means for the wide purposes. And sir, now in the 21st century, personal computer has reached to its standardized product life cycle. Means the use of the PC is more and more, and the PC has been upgraded beyond its limit. So sir, here Raymond Vernon, a Harvard Business School professor, developed the
product life cycle theory in the late 1960 century. The theory originating in the field of marketing stated that product life cycle on the three stages. As we all know, first of all, the first one is new product. As I told you earlier, what is a new product? And then next is a maturing product. And the third and the last one is standardized product. The theory assumed that production of a new product will occur completely in the home country of its innovation. In the 1960s, this was a useful theory to explain the manufacturing success of the United States. US manufacturing was the globally dominant producer in many industries after World War II. So here is the same example as I told you earlier, this PC. The product life cycle theory has been less able to explain current trade patterns where innovation and manufacturing occur around the world. For example, global companies even conduct research and development in the developing markets where highly skilled labor and facilities are usually cheaper, even though research and development is typically associated with the first or new product stage, therefore completed in the home country. These developing or emerging market countries such as our country, India and China, offer both highly skilled labor. As we all know that in our country the skilled labor and the resources are cheaply available, and the new research facilities at a low cost advantage for global firms. So this was the second theory out of eight theories of industrial trade. Now my friend Yuraj is here with the next theory. Yuraj. Good morning, folks. Now we are here to tell you about the absolute advantage and the comparative advantage of international theory. First, we are going with the absolute advantage. In 1776, Adam Smith questioned the leading mercantile theory of the time in The Wealth of Nations. Adam Smith, an inquiry to the nature and cause of the wealth of nations. Recent version have been edited by scholars and economists. Smith offered a new theory called absolute advantage, which focused on the ability of a country to produce a good more efficiently than other nations. Smith reasoned that the trade between countries shouldn't be regulated or restricted by government policy or intervention. He stated that the trade should flow naturally according to the market forces. In a hypothetical two country market forces world, if country A could produce a good or cheaper or faster or bone than country B, then country A had the advantage and could focus on specializing on producing the good. Similarly, if country B was better at producing another good, it could focus on specialization as well. By specialization, countries would generate efficiencies because their labor force would become more skilled by doing the same task. Production would also become more efficient because there would be an incentive to create faster and better production methods to increase the specialization. Smith's theory reasoned that with increased efficiency, people in both countries would benefit and trade should be encouraged. His theory stated that a nation's wealth shouldn't be judged by how much gold and silver it had, but rather by the living standard of its people. Now we are going on the comparative advantage. The challenge to the absolute advantage theory was that some countries may be better at producing both good and therefore have an advantage in many areas. In contrast, another country may not have any useful absolute advantage. To answer this challenge, David Ricardo, an English economist, introduced the theory of comparative advantage in 1870. Ricardo reasoned that even if country A had the absolute advantage in the production of both products, specialization and trade could still occur between two countries. Comparative advantage occurs when a country cannot produce a product more efficiently than the other country. However, it can produce that product better and more efficiently than it does other good. The difference between these two theories is subtle. Comparative advantage focuses on the relative productivity differences, whereas absolute advantage look at the absolute productivity. Miranda is a Wall Street lawyer who charged $500 per dollar
per hour for her legal services. It turns out that Miranda can also type faster than the administrative assistant in her office, who paid $40 per hour. Even though Miranda clearly has the absolute advantage in both skills, should she do the both? Let's see this the example. No, for every hour Miranda decided to type instead for to do of legal work, she should be giving up $460 in income. Her productivity and income will be highest if she is in the higher paid legal services and hires the most qualified administrative assistant who can type fast, although a little slower than Miranda. By having both Miranda and her assistant concentrate on their respective tasks, their overall productivity as team is higher. This comparative advantage, a person or a country is specialized in doing what they do relatively better. In reality, the world economy is more complex and consists of more than two countries and products. Barriers to trade may exist and goods must be transported, stored and distributed. However, this simplistic example demonstrates the basic end of the comparative advantage theory. Now, Vivek Chaurasia will tell you about more about international theory. Vivek Chaurasia? Yes. Good afternoon, everyone. I am Vivek Chaurasia. I am looking forward to give you a brief about country similarity theory and global strategic rivalry theory. Country similarity theory. Swiss economist Stefan Lindberg developed country similarity theory in 1961 as he tries to explain the concept of intra-industry trade. This theory proposed that consumers in countries with same or similar stage of development have similar preferences. They suggest that companies first produce for domestic consumption. When they explore exporting the companies, they may often find markets similar to their domestic one. In terms of consumer preferences, offer the most potential for success. This theory is often most useful in understanding trade in goods where brand name and product reputation are important factor in buyer's decision making and purchasing processes. Now, global strategic rivalry theory. This theory emerged in 1980s and was based on the work of economists Paul Krugman and Calvin Lancaster. Their theory focused on MNCs and their effort to gain a competitive advantage against other global firms in their industries. The critical ways that firms can obtain a sustainable competitive advantage are called the barriers to entry for that industry. The barriers to entry refers to the obstacle a new firm may face when trying to enter into an industry or new market. The barriers to entry that corporation may seek to optimize include research and development, the ownership of intellectual property rights, economies of scale, unique businessmen processes and methods, as well as extensive experience in the industries, and the control of resources and or favorable access to raw materials. Now Utkarsh Patel will. Good afternoon, sir. Good afternoon, class. Myself Utkarsh Patel. I am here to tell you all about modern or firm-based trade theories. In contrast to classical country-based theories, the category of modern firm-based theories emerged after World War II and was developed in large part by business school professors, not economists. The firm-based theories evolved with the growth of the multinational companies. The country-based theories could not adequately address the expansion of either MNCs or inter-industry trade. This refers to trade between two countries of goods produced in the same industry. For example, Japan exports Toyota vehicles to Germany and imports Mercedes-Benz automobiles from Germany. Unlike the country-based theories, firm-based theories incorporate other product and service factors, include brand and customer loyalty, technology and quality into the understanding of trade flow. My next theory is Porter's National Competitive Advantage Theory. In the continuing evolution of international trade theories, Michael Porter of Harvard Business School developed a new model to explain national competitive advantage in 1990. Porter's theory started a nation's competitiveness
in an industry depends on the capacity of industry to innovate and upgrade. His theory focused on explaining why some nations are more competitive in certain industries. To explain his theory, Porter identified four determinants that he linked together. The four determinants are local market resources and capabilities, local market demand conditions, local suppliers and complementary industries, and local firm characteristics. So first of all, we will go through local market resources and capabilities. Porter recognized the value of the factor proportions theory, which considers nation's resources, natural resources, and available labor as key factors in determining what products a country will import or export. After that, local market demand conditions. Porter believed that a sophisticated home market is critical to ensuring ongoing innovation, thereby creating a sustainable competitive advantage. Companies whose domestic markets are sophisticated, trend-setting and demanding forces, continuous innovation and the development of new products and technologies. After that, local suppliers and the complementary industries. To remain competitive, large global firms benefit from having a strong, efficient, supporting and related industries to provide the required inputs required by the industry. And after that, at last, local firm characteristics. Local firm characteristics include firm strategy, industry structure and industry rivalry. Local strategy affects a firm's competitiveness. A healthy level of rivalry between local firms will spur innovation and competitiveness. Now I will invite Sumit Pandey to proceed. देखिए उत्कर्ष पटेल लाइव देखिए आप लोग क्या है देखिए थोड़ा आपने इतनी मेहनत करी और बेहतर कर सकते हैं मैं फीडबैक दे रहा हूँ हर एक को देखिए इट इज़ अ नॉट वन डे अफेयर इट इज़ नॉट वन डे अफेयर अभी आपकी शुरुआत है या शायद आपको किसी ने बताया नहीं इट वॉज सिंपली 18 मिनट्स प्रेजेंटेशन था 18 टोटल एटलीस्ट यू हैड टू स्पीक अबाउट 12 मिनिमम 12 मिनट्स सबको बोलना था सब लोग ध्यान से सुने जितने भी लोग हैं अगला प्रेजेंटेशन बेहतर हो विवेक उस पर वीडियो पे देखिए होता क्या है पहले आप लोग एक ओम का उच्चारण करना सीखिए हमसे हमारे जो टीचर ने काफ़ी पहले आज से समय से 30 साल पहले तो आप जैसे बैठ गए आप नॉर्मल बैठ गए घर में पलथी मार के जैसे मैं हम देखिए मैं कर रहा हूँ ओ करें तो आपकी क्या होगा ये शुरुआत में आप प्रैक्टिस करिए सब लोग सुने तो आपका ये जो वोकल कार्ड होता है ना ये खुले अगर MBA में जाएंगे तो आप लोग कहीं एडमिशन लेंगे तो ये परमानेंट फीचर है तो आप लोग क्या करिए कि एक ट्राईपॉड ले लीजिए अच्छी क्वालिटी का एक ट्राईपॉड ले लीजिए और हाँ हेलो एक इस तरह ये बोया का 700-800 रुपये का माइक्रोफोन है तो इसके एक कार्ड माइक्रो उस पर लगा दीजिए और एक इसमें ये अपने कॉलर माइक पे लगा लिए आई एम ऑलवेज यूजिंग मेरा भी ट्राईपॉड है मेरे इसमें लैपटॉप चल रहा है रिकॉर्डिंग अलग चल रही है अच्छा एक काम और है जो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँ इसमें एक फीचर है आपके सेलफोन में ओपन कैमरा का व्हाट्सएप डाउनलोड कर लिए तो जो क्वालिटी है आपकी वो बहुत अच्छी आएगी तो आप अब ये जहाँ भी आप प्रेजेंटेशन करें फर्दर आप प्रेजेंटेशन कर रहे हैं तो आप बिल्कुल ठीक हो गए ये तो टेक्निकल पार्ट पे हो गया नंबर टू पार्ट ये हो गया देखो जब आपका प्रेजेंटेशन है ये तो आप बिल्कुल आप अपना दुरुस्त है आप कपड़े जो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप महंगे कपड़े पहनिए या ब्रांडेड कपड़े पहनिए समझे हम सब लोग कहीं ना कहीं गांव से हैं मिडिल क्लास से हैं तो
तो जो भी कपड़े हैं, प्रेस्ड हैं, आयरन हैं, धुले हुए कपड़े आप पहनिए प्रेस करके, और हमेशा फॉर्मल में, जैसे शर्ट है, आप शर्ट पैंट पे बिल्कुल जैसे एक फॉर्मल होता है ना, जैसे आपके टीचर, मोस्टली आपके टीचर्स आते हैं या जो लेडी फैकल्टी हैं, वो आप देखिएगा, आप अपने टीचर को कॉपी कर लीजिए, या आपकी जो घर में है, जहाँ भी जो भी आपको अच्छा, अगर आपको अमिताभ बच्चन अच्छे लगते हैं तो आप उनको कॉपी करिए। देखिए, अगर आप उनको देखिए, मेरे टेलर ने, सुनिए जस, मेरे टेलर ने एक बात कही थी, हाँ बेटा ठीक है, ध्यान से, मेरे टेलर ने एक बात कही थी कि हिंदुस्तान में अगर किसी को कपड़े पहनने की तमीज़ है तो अमिताभ बच्चन को, और हमेशा नए इनोवेशंस कहते हैं। खैर, वो भी एक आइकॉनिक फिगर हैं, लेकिन हमने, आप अगर रतन टाटा को देखें, सिंपल लाइट, ही इज़ द सिंपलेस्ट इंडस्ट्रियलिस्ट इन द कंट्री एंड इन द वर्ल्ड। तो आप जब फार्मर्स में प्रमोशनल पे हैं तो आप कैजुअल मत आइए, युवराज वीडियो पे, तो डोंट बी कैजुअल इन अप्रोच। देखिए, ये आपका प्रेजेंटेशन है, ये जो कंसेप्ट आज आया इसके लिए करीबन टू डिकेड्स बैक एक एड आया था एवरेस्ट मसाले का, मैं आपको वो, मेरे को वीडियो नहीं मिला तो मैं आपको दिखाता हूँ, मैं आपको ये एक आई ओपनिंग है। उसमें क्या था कि एक लड़की लड़के को देखने आ रही है, जस्ट थिंक, एक लड़की लड़के को देखने आ रही है, और साहब घर में, लड़के के घर में म्यूज़िक भी बज रहा है और सब जगह, लड़की आई साहब, बिल्कुल बिग बैंग शान और शाकत के साथ आई, सब जगह इधर देखा उधर देखा, उसने ऊपर पर के बिल्कुल बिल्कुल शान से सोफे में बैठ गए। अब इतने में टिक्कू तुलसी यानी जो है अपने बेटे को जो है ना, हाथ में लड्डू हैं और हाथ में पानी का गिलास है, वो थाली लिए लड़का चला रहा है और सर पे हाथ रखे टिक्कू तुलसियानी लेके चले आ रहे हैं, ठीक। और टिक्कू तुलसियानी कहते हैं कि साहब ये लड्डू जो है ना मेरे बेटे ने बनाया है, ठीक है। लड़की लड़के को सेलेक्ट कर लेती, समझे, मिठाई हुई है सर। अब साहब जो है ना शादी का दौर आया तो लड़का विदा हो रहा है और भें भें करके रो रहा है, समझ रहे, बैंब के लड़का विदा हो रहा है और रो रहा है, हैं। अच्छा, खैर, कार में बैठा तो दादी कहती है कि बेटा तू, दादी कहती है, माँ कहती है, बेटा तू परेशान ना हो, मैंने तेरी कार में जो है ना एवरेस्ट मसाले रख दिए हैं, समझे, तो तुझे कोई परेशानी ना। तो माय डियर, आर यू गोइंग टू फेस सच टाइप ऑफ सिचुएशन? देखो, एक बात सुनो, जो लड़की आज के डेट में 2 लाख रुपए लाएगी घर में, तुम खाना क्या झाड़ू पोछा भी लगाओगे? बेटा, झाड़ू पोछा भी लगाओगे, ये मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि ये जो जब ये वीडियो आया था, एड आया था एवरेस्ट मसाले का, 20 साल पहले की होता है और पहले, तो क्या उन लोगों ने सोचा गया था, क्या इस तरह का न्यूक्लियर फैमिलीज आ रही हैं, छोटी फैमिलीज हैं। आप लोग जिस तरह से देखो, नदर मैं देख रहा हूँ, जो सारे प्रेजेंटेशंस जितने भी क्लासेस हैं, 90% लड़कियाँ हैं और 10% तो लड़कियों ने, या जो हमारे घर के, हमारे घर में, आपके घर में, सोसाइटी में, उन्होंने बहुत सहा है, बहुत उनमें आदत, वो नहीं बोले सेल्डिंग, लेकिन अब मेरे, मैं अपने जो लेडी हमारी स्टूडेंट्स हैं, लेडी फ्रेंड्स हैं, तो मैं उनको एक चीज़ और सिखाता हूँ, इसके साथ एक चीज़ और सीखो। और किसी ने कहा क्या, तो हमने कहा एक 15 दिन महीने भर का जूडो कराटे मार्शल आर्ट का एक बिल्कुल क्रैश कोर्स होते हो, ज़्यादा कोई बदतमीजी करे, 2 पंच सुबह दे दो, 2 पंच शाम के कर दो, बिल्कुल दुरुस्त रहेंगे आगे जरूर। रोज़ एक खाने में, और ज़्यादा हो तो एक मात्रा और बढ़ा दे, एक नाश्ते में, एक लंच में, एक डिनर में दे दो, तुम आराम से सोओगे जो ना। तो एक्चुअली व्हाट इज़ हैपनिंग, वी हैव कहना है कि जो हम लोगों ने, जो हमारी अपनी काउंटर पार्ट है, बड़ा शोषण किया सदियों से, हजारों साल से, दसियों हजार से साल से शोषण करने हैं, तो अब वो नहीं होने का। अब एक बात मैं कहने का मतलब है कि जो व्हाट योर थिंग्स आर देयर, ये देखो एक बात है, हम भी IBM के हैं, हम पहले बैच के हैं, 91-93 बैच में MBA किया था। मेरे जो साथ के लोग हैं, जहाँ वर्ल्ड वाइड, मतलब अभी जो 31 को राम मेहरोत्रा आए थे, तो वो पूरा
इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया देखते हैं। इसके पहले पुनीत पांडे आए थे, सुधाकर वर्धन सिंह, पूरा ऑल ओवर वर्ल्ड देखते हैं फूड घर। वो मोदी कोई खराबी नहीं, आप में कोई ख़राब नहीं है, आप बहुत अच्छा और बहुत बेहतर कर सकते हैं। आप मेरे से पहली बार मिले, मैं समझ आप बहुत बेहतर हैं, हमें आप इसी तरह के बच्चे चाहिए, हमें वो बिल्कुल आप जो मैं कह रहा हूँ, हाँ जो टीचर कहता है उसको आप बिल्कुल सारे काम छोड़ के, जो टीचर कहता है ना, एक जैसा एक छोटा बच्चा होता है जब वो वही घर में सुनता है वही करता है जो उसकी टीचर कहती है। तो माय डियर थोड़ा सा ये जो वक्त है, देखो कल हो ना हो, कल हो सकता है हम आज के बाद कभी ना मिलें, या इस प्रेजेंटेशन के बाद कहीं ना, आप कहीं होंगे हम कहीं होंगे। तो मेरा ही कहने का मतलब है पूरा हिंदुस्तान है ये कैसे ठीक हो, कैसे लोग होंगे, जब आप अच्छे होंगे तो अच्छी जगह जाएंगे, अच्छा पैसा मिलेगा आपको, आपको क्या कहते हैं कि अच्छे लोग मिलेंगे, अच्छी सोसाइटी लोग ट्रस्ट करेंगे, आप बिजनेसमैन बनेंगे, चेयरमैन बनेंगे, प्रेसिडेंट बनेंगे, जनरल मैनेजर बनेंगे। तो आप देखिए अपना भला करेंगे, समाज का भला करेंगे, परिवार का भला करेंगे, देश का भला करेंगे। तो मेरे कहने का मतलब बी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, ये जो वक्त मिला है जितना भी वक्त मिला है डोंट वेस्ट योर सेल्फ, जो टाइम है ये सबसे कीमती चीज़ है दुनिया। देखिए आई एम गेटिंग ओल्ड, अब नेक्स्ट तो ये मुल्क कौन संभालेगा, फैक्ट्री कौन संभालेगा, आप लोग संभालेंगे। देखो मैं फिर कह रहा हूँ, वक्त चला जाएगा मैं कह रहा हूँ फिर मैं आपसे कह रहा हूँ, शायद मुझे आप पहले दिन मिल गए होते, बीबीए फर्स्ट में फर्स्ट सेमेस्टर से मिल गए होते, मैं आपकी ज़िंदगी बदल देता। और हमेशा मैं हमेशा इसी तरीके के जो हर फैकल्टी छोड़ देती थी मैं, जो जैसे वो शंकर जी की बारात है ना, बिल्कुल रिजेक्टेड डिजेक्टेड, हमने कहा कि हमें वही दे दो, और हमने ऐसे बच्चों को खड़ा कर दिया जिनको कोई नहीं पूछता था, हमने उनको की एंकर एंकर बना दिया, जिसमें हजारों की ऑडियंस को फेस करने की दम के में, और फिर बाद के बच्चे आते थे तो आपने हमको वो हमें अपनी आइडेंटिटी दे दी, हमें अपनी शख्सियत दे दी, हमें आप जैसे बच्चे जो इस मुल्क को आप जैसे। लेकिन एक बात है, कुछ हम करते हैं कुछ आप करो, एक कदम हम बढ़ाते हैं हम, आप एक कदम बढ़ाइए मैं 10 कदम बढ़ाऊँगा, मुझे ये नहीं है। देखिए मुल्क, देखिए टीचर का काम है अच्छे लोगों को बढ़ाना, आप बढ़ोगे नहीं तो किसको बढ़ाएंगे हम भाई, हमें एक कलाम चाहिए, एक कलाम चाहिए लेकिन जो आगे बढ़े, एक गांधी चाहिए जो आगे बढ़े। और देखो जब आगे बढ़ोगे तो नेता बनोगे, प्रेसिडेंट बनोगे, वाइस प्रेसिडेंट, वाई नॉट यू, क्या आप प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकते हो क्या, वाई नॉट यू। तो देखो इंडिया एक ऐसा मुल्क है जिसमें हर तरीके की पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो मैं आपसे चाहता हूँ कि देखिए आज से ठीक है, आगे पीछे नहीं किया तो आगे शुरुआत करो, और जैसे ओम का उच्चारण आज जैसे एक है, फिर मैं कह रहा हूँ कि जैसे आप एक न्यूज़पेपर हिंदुस्तान, एक टाइम्स ऑफ इंडिया, देखिए सारे खर्चे काट के नई जीन्स मत खरीदो लेकिन किताबें ज़रूर खरीदो। यस्टरडे आई बॉट, परसों के दिन मैंने 2 किताबें खरीदी, एक शाहिर की किताब, मोटी सी किताब खरी, शाहिर लुधियानवी को पढ़ा, एक हमने उनको एक और किताब मलिहाबादी को खरी, मजाज को पढ़ा हमने। तो आप कलाम को पढ़िए, आप गांधी को पढ़िए, विवेकानंद को पढ़िए, आप रविन्द्रनाथ टैगोर को पढ़िए, समझे, अच्छे आथर हैं, समझे। तो आपके अभी मैंने एक किताब टाटास के ऊपर ख़त्म करी, हरीश भट्ट की, क्या साहब आप टाटास के बारे में पढ़िए, रतन टाटा, जीआरडी टाटा, जमशेद जी टाटा, तो देखिए वो बहुत कुछ कर गए, वो किसी से रोए नहीं, क्रिटिसाइज नहीं किया उन्होंने, अब वक्त को अपने फेवर में, कहते हैं कि जो फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव, फॉर्चून जो आपका जो कहते हैं कि किस्मत भी उन्हीं का जो डेस्टिनी है ना, किस्मत है, कहते हैं कि वो आप लिखेंगे डेस्टिनी जो है ना, देखिए ओपन ऑफर है, अपॉर्चुनिटी जिसको लोग कहते हैं, अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में एक महबूबा की तरह आई, फ्रांस फ्रांसी की तरह आई। अब उसने कहा कि लेट मी युवराज, कैन यू डांस विथ मी, अब युवराज ने कहा मुझे डांस नहीं आता, क्या यार तुम बात करते हो, उसने कहा यस,
अपॉर्चुनिटी मतलब देखिए फैंसी आई अपॉर्चुनिटी के रूप में आपकी लाइफ में, सबकी लाइफ में, हमारी भी लाइफ में। अब उसके साथ आप डांस करते हैं कि नहीं करते हैं? ओके जेंटलमैन, आई कैन डांस विद समबडी एल्स, वो दूसरे के साथ चली गई। हर एक के साथ होगा, अपॉर्चुनिटी जरूर आएगी आपके पास, ऊपर वाला भेजता है। लेकिन अब आप, मैं इसको समझिए, आपको मान लीजिए सपोज बेहतर कंप्यूटर आता है, बेहतर कम्युनिकेशन आता है, बेहतर हर चीज़ है, अल्टीमेट, तो उन्होंने कहा कि यस व्हाई नॉट यू। एक एड आता है ना, एक जो इनलाज हैं लड़के को देखने जाते हैं, बोले सुर का कच्चा है लेकिन लड़का अच्छा है। एक एड आता है ना, रोज आता है, सुर का कच्चा है लेकिन गलत सुर लगाता है लेकिन लड़का अच्छा। तो माय डियर, कुछ तो अच्छा करो जिससे तुम्हारा कोई, देखो यार कोई, मैं सीधे ही सी बात दो टूक कह रहा हूँ, पढ़ लिख जाओगे, पहली बात तो अपना ये वेशभूषा बदलो, समझे, कपड़े चेंज करो, अटायर चेंज करो, व्हाट एवर हेयर स्टाइल है ये सब। देखो मैं ये जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं अपने बेटे से भी बड़ा वैसे ढंग से बात करता हूँ, तो यू मस्ट बी प्रिटी टफर विथ योर, युवराज वीडियो पे, तो समझे, यू मस्ट बी प्रिटी टफर विथ योर सेल्फ, समझे गए। एक है ना, जिंदगी मिलेगी ना दोबारा, कल हो ना हो, समझे, कल हो ना हो, लेकिन एक ऐसा कुछ कर जाओ यार, ऐसा कर जाओ यार, तुम्हारे भी दो चार पन्ने किताबों में, मेरे भी दो चार पन्ने किताबों में लिखे हों, समझे। आज तमाम, आज डे बिफोर यस्टरडे आई हैड बीन ऑन रेलवे स्टेशन, तमाम लोग यार, ग्रेट पीपल आर देयर, तो आई बॉट टू बुक्स, अगेन आई विल गो देयर एंड आई विल बाय, वीडियो पे रहो हमेशा, तो क्या हुआ, आई विल बाय सर्टेन, उनके बारे में पढ़ो और लोगों के बारे में पढ़ो। अब देखिए आप क्या, डेविड रिकार्डो ने थ्योरी 100 साल पहले लिखी अप्रोक्स, और हम लोग उसको पढ़ रहे हैं। हेक्सर ऑल इन थ्योरी है, प्रोडक्ट लाइफ सेल दे आपने, आप 7S मैकेंजी मॉडल है, पीटर डकर हैं, पीटर डकर हैं, हेनरी फेयॉल हैं, आज सबसे पहले हम उनकी बात करें जो फादर ऑफ जो मैनेजमेंट की बात करें, आप उनकी बात करें जो अपने इंडियन मैनेजमेंट गुरु हैं, दीपक चोपड़ा की बात करें, स्पिरिचुअल गुरु। तो कल देखिए, कल आपकी जो लाइफ पता नहीं किस डायरेक्शन में चली जाए, पता नहीं किस डायरेक्शन में, तो माय डियर जो ये वक्त मिला है इसको मजाक में ना लो, जो भी आज से अपने लिए, और सुनिए, जैसे आप एक बात हमेशा ध्यान दिए, हमेशा अपने करियर के लिए हमेशा सेल्फिश बनिए, आपको क्लास लेनी है सारे काम छोड़ दीजिए, सारे रिश्ते छोड़ दिए, सारी पार्टी छोड़ दिए, सब कुछ छोड़ दीजिए, तब हाँ। आज मैं आपसे कह रहा हूँ ना, आई हैड बीन वेरी सेल्फिश अबाउट माय करियर, आई एम वेरी सेल्फिश अबाउट माय प्रोफेशन। आपसे मैं जब बात कर रहा हूँ तो मैं इस मेरे रूम में कोई नहीं आएगा, सबको मालूम है कि मैं क्लास ले रहा हूँ, नो बडी विल कम, नो बडी विल फोन मी, नो बडी विल टॉक विथ मी, आफ्टर दैट आई विल टॉक टू देम, समझे। तो आप हमेशा ध्यान रखिए, बी सेल्फिश अबाउट योर कैरियर, बी सेल्फिश अबाउट योर, हमेशा अपनी फैमिली के प्रति डिवोटेड करिए, परिवार के प्रति डिवोटेड है, आने वाला जो कल आपकी जो फैमिली है, दूसरी लड़की आपकी लाइफ में आ रही है, उसको पूरा हक दीजिए, सम्मान दीजिए, इज्जत दीजिए। देखो मैं आपसे, देखिए ये मजाक नहीं है, और मैं समझ रहा हूँ कि आज मैं 3 साल पहले, मुझे अफसोस है कि मैं 3 साल पहले आपसे क्यों नहीं मिला। मैं हमेशा, हुआ क्या है कि मैं हमेशा जो है ना, उत्कर्ष वीडियो पे मैं हमेशा, हाँ कोई बात नहीं, और लोग भी वीडियो पे आ जाएं, समझे, हमें फेस टू फेस बात करना अच्छा लगता है, अदरवाइज ये होता है कि हम दीवारों से बात करें। तानिया, मुस्कान, सलोनी वीडियो पे, हाँ, तो हुआ क्या, हाँ, आई हैड बीन वेरी सीरियस अबाउट, हम भी गांव के हैं, आप ये मत कहिए कि गांव के हैं रिसोर्सेज नहीं है, नो नॉट एट ऑल, आई कैन नॉट लिसन ऑल दिस थिंग। मैं 60s की बात, 64-63 की बात कर रहा हूँ, जब मैं लेकिन वहाँ भी मेरे यहाँ जो है ना, गांधी जी और रशियन लिटरेचर, स्टेट्समैन, फाइनेंस, ये जितने भी इंडियन एक्सप्रेस, ब्लिट्स वगैरह, उस समय भी आते, कल हो ना हो,
हमारी आपकी मुलाकात जब कहीं भी हुआ, चाहे स्टेशन पे मिलो, चाहे बस स्टेशन में या किसी एयरपोर्ट में हम लोग मिलें, तो मिलेगी सर आपने पढ़ा है। और एक बात नोट करो, एक स्टूडेंट मेरे को मिला, एक पार्टी में मिला, हम लोग मिले करीबन 30 साल पहले, मैं एक इंस्टीट्यूट में पढ़ाता था, तो उसने कहा कि सर आपने मुझे पहचाना। हमने कहा यार बता दो अब इतने, बोले सर मैं एक एग्जाम्पल कोट कर रहा हूँ जो आपने कोट किया था आपने सर। तो हमने वो क्या है, हमने कह रहे तो उसने कहा कि आपने कहा था कि आने वाले कल में देयर विल बी टू कलर्स, वन नेस्ले रेड एंड ऑक्सफोर्ड ब्लू, जो पेप्सी में आता है उसको ऑक्सफोर्ड ब्लू बोलते हैं, नेस्ले रेड बोलते हैं, दिस टू कलर विल बी ग्लोबल कलर। तो हमने कहा हाँ ये करीबन 95 के आसपास ये बात है। तो हमने उसका नाम लेके बोला उसका, तो देखिए मैं बता रहा हूँ कि आई वॉज जस्ट सरप्राइज टू नो एंड डिलाइटेड वन एंड फेल्ट प्राइड इन इट दैट ही रिमेंबर दिस थिंग। एक्चुअली उसने कहा आपने एक एग्जाम्पल दिया था, और मैं देखिए मैं भी अभी इस समय ये मोर ऑर लेस ऑक्सफोर्ड ब्लू है, मैं ऑलवेज आई सेलेक्ट ऑक्सफोर्ड ब्लू, और ब्लू के आसपास ही होता है सारा कलेक्शन मेरा, जितना भी ब्लू कलर। तो माई डियर बी पर्टिकुलर, आप भी है, जितना भी आपके ड्रेसअप है, हेयर स्टाइल है, जितना हेल्थ एंड हाइजीन है, अच्छा खाइए, अच्छा पीजिए, बिल्कुल एस रोल मॉडल लोग कहें कि जो है ना। एंड वन थिंग आई टेल यू, आई हैड बीन इन जे केस, तो वन डे व्हाट हैपेंड आई टेल यू व्हाट हैपेंड, वन मैनेजर वाज ही केम इनटू यू कैन से वेरी सैबली ड्रेस, और शायद सैंडल भी पहन के वो आए थे। तो जो हमारे जीएम थे, जैन साहब थे, एनके जैन साहब ने उनको बुलाया, बोले यार कुछ तो शर्म करो। इनके जैन साहब वाइडली ट्रेवल, वर्ल्ड वाइड ट्रेवल कर रहे थे, तमाम फैक्ट्री लगाई तमाम, और बोले कि जाओ उस सुनील से मिलो, शुक्ला जी से, सुनील शुक्ला से मिलो जो मूर्ति के डिपार्टमेंट में काम कर रहा है। अरे बोले यार शर्म करो यार, उस लड़के से सीखो जाके, तुम्हारे बाल सफ़ेद हो गए और कपड़े पहनने की तमीज़ नहीं है। लेटर ऑन आई हर्ड दिस थिंग एंड कॉम्प्लीमेंट्स वर गिवेन टू मी, एंड माई बॉस मिस्टर मूर्ति हैड कॉम्प्लीमेंटेड मी, सुनील यू आर प्रेस्ड लाइक दैट एंड आई एम प्राउड ऑफ वन थिंग। हमेशा दिन हम जो आया है इस जिंदगी, इस प्लानट पर, एक दिन आया एक दिन जाएगा, समझ रहे, हर एक की फिक्स लाइफ साइकिल है, कल हो ना हो, ठीक है। लेकिन क्या है, रोज मत मरिए, रोज एवरी डेड डेथ नॉट नीडेड, एक दिन डेथ हो और हमारी जो डेड बॉडी हो ना वो तिरंगे में लिपटी हो। शान तेरी कभी न कम हो, ऐ वतन, समझ रहे। तो वो क्या है, वो जो मौत होती जो तिरंगे में, और बिगल बजता है 8 इंच का जो ब्रास का बिगल बजता है ना ऐसे तुड़ू तुड़ू तुड़ू, जितने भी एक लाइन से बच के जो है ना सोल्जर्स बजाते हैं, सारा मुल्क सिजदा करता है, समझे। तो माय डियर इस ये जो मिली है ना, कल होना। और क्या है? एक बात और हमेशा ध्यान रखिएगा तुम सब लोग, कल फिर हम मिलेना। देखिए एक फिल्म आई थी शाहरुख खान और अनुष्का शर्मा, ठीक आई थी, तो वो पंजाब के बैकग्राउंड में बनी थी। देखिए होता क्या है, जब आप मेहनत करते हैं, देखो जिंदगी में सॉरी नहीं होता है, आप हमेशा ध्यान रखिए। आपने काम, बॉस आप से पूछेगा आपने काम किया या नहीं किया, यस में बात करो, नो का आंसर नहीं होता, गेट लॉस। सुनिए साहब आपने डिस्ट्रैक्ट कर दिया, मेरा आइडिया चला गया, चलिए। हाँ तो एक उसमें भी थे, रब ने बना दी जोड़ी, उसका था, उसमें एक गाना था, जब एक आप मेहनत करते हैं
मेहनत करते हैं, जम के मेहनत करते हैं, जम के मेहनत करते हैं, सुबह से शाम मेहनत करते हैं, समझ रहे हो? तो एक नए इंसान का जन्म होता है, एक नए कॉन्फिडेंट पर्सन का जन्म होता है। तुझ में रब दिखता है यारा, जब आप क्या है कि वो जो आपको वही दिखता है जो आप चाहते हैं, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं। आप जो मैं बता रहा हूं, आप जो चाहते हैं आपको जिंदगी में वही मिलेगा माय डियर। और मैं बता रहा हूँ, जब आप ये कह रहे हैं मैं ये हुआ मेरी लाइफ में, इट हैपेंड इन माय लाइफ, व्हाट हैपेंड आई टेल यू, व्हाट हैपेंड इन माय लाइफ मालूम है क्या? आई डिड एमएससी केमिस्ट्री इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, मालूम है प्रैक्टिकल होना था। उस दिन अर्ली मॉर्निंग में मुझे एक पर्सन ने नॉक किया, ए सुनील उठो। मैं उठ गया, सपने में देख रहा हूँ, ये लो उसमें केमिकल के एनालिसिस से कागज़ में लपेट के पुड़िया दीजिए। बोले ये पुड़िया लो, इसमें इसमें क्या है, दो चीज़ें हैं, सैलिसिलिक एसिड और एक एक केमिकल और दिया गया था। जब मैं 11 AM इन द मॉर्निंग में जब मैं अपनी लैब में पहुंचता हूं, तो हमने देखा एक, जैसे हमने उसको लिया, फिनॉल की स्मेल आ रही थी, बेंजीन रिंग OH एंड COH सैलिसिलिक, और वही केमिकल रखा था वहाँ। वह मेरे हाथ में वही दो केमिकल थे, वही मिक्सचर था जो सपने में मुझे दिखाई पड़े। आप समझ रहे हैं? आपको वही, आप ये समझ, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या था, ये जो लिखी गई है, क्यों लिखी, किसी ने लिखा है? वही होगा जिंदगी में जो आप चाहेंगे, बसरते आप अपनी जिंदगी में ऑनेस्ट हो, ईमानदार हो, खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा पूछे बंदे से कि आखिर तेरी रजा क्या है, खुदा भी सिजदा करेगा। बसरते टीचर को हाथ में रखो, अगर टीचर है, देखो हमेशा ध्यान, आप तमाम चीजें मेरी शिकायतें भी हैं, टीचर ने अगर आपको ध्यान रखना तो खुदा भी बजा नहीं पाएगा। अभी एक सीरियल आ रहा था, वो देखिए, एक अहिल्या का सीरियल आता है, तो वो जो सूबेदार हैं, जो मल्हार राव होलकर हैं, तो वो डांटते हैं अपने लड़के को, अगर टीचर नाराज हो गया, हमेशा ध्यान रखिए वीडियो पे आओ, टीचर नाराज हो गया तो ऊपर वाला भी नहीं बचा पाएगा। आप हमें समझ लीजिए, तो माय डियर बी सीरियस अबाउट, गुरु से पहले भगवान से पहले गुरु आते हैं। हाँ, तो वही रास्ता बताएगा, वही आपको रास्ता बताएगा। तो माय डियर बी सीरियस अबाउट योर लाइफ, ये जो वक्त मिला है इसको जी भर के जियो। ये जिंदगी खूबसूरत है, जी भर के जियो। मैं ये नहीं कहता हूँ शैतानी करने का हक है, लेकिन यार शैतानी कहाँ करनी है, आप समझ रहे हो? और एक बात मैं फिर कह रहा हूँ, आजकल लड़कियाँ रिजेक्ट करती हैं, लड़के लड़की को, वो जमाने गए कि लड़के लड़कियाँ का रिजेक्ट करते थे, लड़कियाँ लड़के को रिजेक्ट करती हैं, माई फुट, और गालियाँ भी दो चार देंगे, माई फुट कह के रिजेक्ट कर देंगे पापा। चलो एक बार क्या हुआ, एक लड़का अपने बुढ़वी को उसको देखने के लिए आया, तो पता चला कि गर्लवाज बेटी उनकी जो है ना चुप, कुछ बोली नहीं। तो फादर ने पूछा, बेटी ये लड़का कैसा लगा? बोले पापा क्या बात करते हैं, मैं इसको रिजेक्ट, आई हैव रिजेक्टेड। तो बोले तुझे कैसा लड़का चाहिए? बोले पापा ये जस्ट, बोले देखो स्लीपर पहन के आया था, जीन्स पहन के आया था, एक कैजुअल वे में टी शर्ट पहने था, आई हैव रिजेक्टेड। बोले इट मीन्स ही इज़ नॉट सीरियस अबाउट हिज लाइफ। बोले जो अपनी ही जिंदगी में मैं सीरियस नहीं है, तो मैं इसको क्यों जाना। बोले माई फुट। तो बोले तुझे कैसा लड़का चाहिए? बोले मैं मुझे एक सोल्जर की तरह एक लड़का चाहिए, जिसका चेहरा चमकता हो, जिसकी शर्ट चमकती हो, पैंट चमकता हो, जूता चमकता हो, बिल्ले चमकते हो, ऑलवेज रेडी टू फाइट अ वॉर। तो लाइफ में हमेशा ड्रेस, पहला स्टेटमेंट ड्रेसअप का पड़ता है।
आप सामान खरीदते हो तो पहले पैकेजिंग देखते होंगे, पैकेजिंग ही खराब है तुम्हारी तो कैसे है? तुम्हें छोड़ दो, पड़ोसी नहीं लाइक करेगा। अब बोले कैजुअल नहीं है, कोई कैजुअल नहीं है। आप प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को देख लीजिए, मोदी जी को देख लीजिए, प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका को देखिए। सबसे बड़े यहाँ पे एक वीडियो है, एक जगह सारे प्रेसिडेंट्स ऑफ यूएस खड़े हुए हैं, आप उनका ड्रेसअप देखिए। आप कभी मुझे मिले हो तो मैं कभी क्लास में शैबली आया हूँ, मैं आपके सामने शैबली आया हूँ तो आप। अभी कुछ दिनों पहले हम वीडियो देख रहे थे, आज तक का प्रेजेंटेशन था, आज तक की वो एंकर थी श्वेता सिंह, और सामने बैठे थे जावेद अख्तर साहब बैठे थे। तो जावेद अख्तर से उन्होंने, श्वेता ने पूछा कि साहब पुराने गाने आज भी क्यों चल रहे हैं? अभी कल रात के हम बैठे थे तो वो कौन थी का गाना मैं सुन रहा था, और उसमें मदन मोहन का संगीत, लता का संगीत, तो सब क्या बात है। तो जावेद अख्तर ने कहा कि भाई देखिए, बोले जो कंटेंट होता है वो हमेशा जाए। अब आज के गानों में, आज की फिल्म में कंटेंट नहीं है तो क्या चलेगा, आप समझो। पर अब आप है, जैसे मान लीजिए उत्कर्ष हैं, सुमित पांडे हैं, विवेक चौरसिया हैं, स्नेहिल हैं, अगर आपने कंटेंट ही नहीं है तो लोग आप कैसे। अगर हम हैं, हम मेरे पास अगर कंटेंट नहीं होगा तो आप सुनोगे क्या है? कोई बिना कंटेंट के चलता है? देखिए आप देख लिए, कल फिल्म आई आज उतर गए। आज आप ये समझ लीजिए तमाम मुगले आज़म है, मदर इंडिया है, ये तमाम पुरानी फिल्में हैं, आज भी क्यों सुनी जाती हैं, क्यों देखी जाती हैं? तो एक शब्द बोलो तो पता चला है हजारों तालियां, हजारों हाथ, वाओ क्या बात है, क्या बात है यार, सीटियां बज गई सर, समझे, ब्लॉकबस्टर। आज अमिताभ साहब जो है ना, कभी अमिताभ बच्चन मथुरा रेडियो से रिजेक्ट कर दिए गए थे, दुनिया ने रिजेक्ट कर दिया था। पहली मूवी थी सात हिंदुस्तानी ख्वाजा अहमद अब्बास, उसको डायरेक्ट कर रहे थे कलकत्ता में। जब ये पहुंचे तो ख्वाजा अहमद अब्बास ने इनके फादर को फ़ोन किया, हरबंस राय बच्चन को फ़ोन किया कि तुम्हारा लड़का आया है, ये कहीं भाग के तो नहीं आया है, मैं इसको ले लूँ। तो अब ये देखिए, आज के फादर हों तो कहते भैया ले लो किसी तरह, अरे ख्वाजा साहब, हरबंस राय बच्चन को तुम्हारे मतलब का हो तो लेना नहीं, भगा देना। हरबंस राय बच्चन अपने लड़के के बारे में कह रहे हैं, देखो मतलब का हो तो लेना नहीं। फिर क्या हुआ, रेशमा शेरा की शूटिंग हो रही थी, विनोद खन्ना साहब सीनियर तो ये लड़के थे, ए गूंगे, इसको गूंगे का रोल था रेशमा और शेरा, सुनील दत्त हैं, वहीदा रहमान है, सब ए गूंगे, गूंगा करके गूंगा था जना, सब गूंगे कहते थे। तो माय डियर, एक बार क्या हुआ, किसी ने कहा कि अमिताभ बच्चन से कि तुम डांस बहुत अच्छा करते हो। कहा जाता है कि अमिताभ बच्चन ने जो डांस कॉपी किया है, वो एक थे भगवान दादा थे, सब भाई वीडियो पे आओ, मज़ा नहीं आता, समझे, वीडियो पे रहोगे मज़ा। भगवान दादा से अगर एक मूवी है वो 16 जो भड़के, वो उसमें वो भगवान दादा को तो वही स्टाइल है अमिताभ बच्चन की। तो अमिताभ बच्चन बोले, जब किसी ने कहा कि आप डांस बहुत अच्छा करते हैं, अरे बोले सर, हंस पड़े बड़े उससे हंसे, बोले मालूम है, बोले क्या, बोले एक राज साहब होते थे, पीएल राज साहब, तो बोले वो कुर्सी लेके हमारे बगल में बैठ जाते थे और इतनी पैरों में संटी मारते थे, सटाक बिल्कुल मारते थे बिल्कुल। तो बोले इतना मारा है हमको पैरों में, आज भी दर्द होता है, इतना मारा है कि उन्होंने हमको डांस कर लिया। और बोले ए अमित, तू बड़े स्टेप ना लिया कर, छोटे छोटे स्टेप लिया कर। बॉम्बे टू गोवा की शूटिंग हो रही थी, उसमें देखना आप ये समझ लीजिए, अरुणा ईरानी सीनियर थे, ये जूनियर थे, कहीं स्टैंड नहीं करे थे, करियर स्टार्ट करा था। हेलो, तो मालूम है कि सदी का महानायक एक दिन में नहीं बना, शाहरुख एक दिन में नहीं बना, सचिन एक दिन में नहीं मरा, और सचिन अगर महान है तो इसके पहले सुनील गावस्कर है, और सचिन के आइडियल हैं सुनील गावस्कर, रामनाथ अचरेकर उनके गुरु थे, लेकिन
सचिन के पहले सुनील गावस्कर हैं, आइकॉनिक फिगर हैं, उनको कोई भारत रत्न नहीं मिला। लेकिन एक बात अगर अगर बोल देते हैं तो पूरे वर्ल्ड क्रिकेट की क्रिकेट में एक कहते हैं कि सन्नाटा सा छा जाता है कि सुनील गावस्कर ने कमेंट किया है। सचिन बोले तो फ़र्क हो या ना हो, लेकिन सुनील गावस्कर अगर किसी के लिए कहें तो या तो करियर बन जाता है या करियर बिगड़ जाता है। अरे बोले जब उसको धोनी को बुलाओ यार जो है ना, अभी एक बीच में बोले 3-4 साल पहले इंडियन क्रिकेट टीम नीचे जा रही थी, अरे बोले उसको धोनी को बुलाओ यार, ये सब बहुत हो गया। बोले वो कूल है, वो संभाल लेगा। तो गावस्कर, सुनील गावस्कर, तो माय डियर ये एक दिन में नहीं, ये सब मील के पत्थर हैं। कलाम साहब एक दिन में नहीं बने, मिसाल या मैन ऑफ इंडिया एक दिन में नहीं बना, मील के पत्थर हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, वो चाहे स्नेहिल हों, चाहे मुस्कान हों, चाहे सलोनी हों, चाहे विवेक हों, चाहे तान्या हों, चाहे उत्कर्ष हों, चाहे तो मील के पत्थर बनना सीखो। मील का पत्थर सब लोग हैं, मील का पत्थर हजारों साल भी वहीं मील का पत्थर गड़ा होगा। शेर शाह आज इतिहास पलट गया, शेर शाह सूरी ने ग्रैंड ट्रंक रोड बना दी। कब बनाई थी? 1540 और 1545, 5 साल के बीच में। वो मेरा हीरो है, मदन हीरो है। 1540 1545, 5 साल ग्रैंड ट्रंक रोड कलकत्ता से पेशावर तक बना के चला गया, उसी पे यहाँ पे हम लोग चल रहे हैं। और जाने कितने लेने, ये जो आपका लैंड रिफॉर्म है, इट वाज ब्रॉट बाय शेर शाह सूरी, राजा टोडरमल थे, उनके रेवेन्यू मिनिस्टर थे, रुपया उन्होंने दिया, वही अंग्रेजों ने, वही सिस्टम अंग्रेजों ने अडॉप्ट किया, वही हमने अडॉप्ट किया। आज ये है, हम सैकड़ों साल बाद नाम क्यों ले रहे हैं? तो माई डियर, मील के पत्थर बने। एक कामा कामा होता है ना, फुल स्टॉप होता है। कहते हैं यार छोड़ो यार, वो अंग्रेज इंग्लिश सेंटेंस का फुल स्टॉप बोल देगा, उसके बाद कोई बात ही नहीं होगी, ख़त्म, फिनिश, जो तुमको आगे ख़त्म कर देगा, अपना वो फुल स्टॉप लगा के चला जाएगा। विद दिस वर्ड्स आई एम जस्ट एनी क्वेश्चन।